गाड़ी अटक है। हे गाइस, ब्लॉग बनाने में बहुत मजा आया। हे गाइस, वेलकम बैक टू सैम एंटरटेनमेंट। तो आज का ब्लॉग होने वाला था फ्रेंड्स लोग के साथ। तो फ्रेंड्स लोग के साथ हो तो नहीं पाएगा क्योंकि बारिश जो है सुबह से बहुत गिर रही है, तो आधे फ्रेंड्स आ नहीं पाएंगे। तो फिर बैठ के सोचता हूँ फिर क्या करना है, थोड़ी देर बाद मिलते हैं आपसे। तो प्लान हो चुका है, तो अभी वो विशाल आने वाला है इधर, तो उस हिसाब से अपन करते हैं किधर जाना है। तो अभी आ रहा है, आ तो रहा है, बोल तो रहा था, तो देखते हैं अभी कभी आता है। सो वेट कर। सो आ रहा है, अभी रास्ते में बोल रहा था, तो देख सकते हो आप, आएगा शादी को आ रहा है। तो आ गया है। कितना टाइम? अरे बारिश का लेट हो गया। हाँ चलेगा, चल अभी आ चुका है, तो हम निकलते हैं। देखिए आप, बारिश तो बहुत हो रही है, तो आपके लिए कुछ ट्राई करते हैं। हम निकलने वाले हैं, तो निकलते ना चल, निकलते हैं, मजा लेंगे। मजा आएंगे। सो चलो गाड़ी में बैठते, मैं निकलेंगे आगे की। तो और खूब बैठ गया वो गाड़ी में। चल विशाल। तो गाइस हम जा रहे हैं अभी। सो जा रहे हैं अभी, रास्ता थोड़ा गड़बड़ी है, तो आगे जाके बात करते हैं। सो गाइस, अच्छे रास्ते पे आ गए हैं, तो हम जाने की तैयारी में। तो विशाल है इधर, तो हम जा रहे हैं। तो रास्ते में तो आपको व्यू दिखाता हो, आप देखते रहो। तो हम रुके शॉप में, तो पानी का बॉटल लिया है, पानी पीने वाले। तो बारिश बहुत थी, तो इसलिए हम रुके इधर। तो देखते हैं क्या सीन है। बारिश जैसे शांत होता है हम निकलते हैं। तो सॉरी गाइस, हम मास्क पहनना भूल गए थे क्योंकि सिचुएशन बहुत ख़राब है, तो सेफ्टी के लिए अच्छा है। तो इट्स कोरोना टाइम, तो आप लोग भी मास्क पहन के बाहर निकलिए। और भरा लेते हैं, उसके बाद मिलते हैं। चलो फ्यूल भरा, चल विशाल। दिख रहा है यहाँ से, तो लगभग हम माउंटेन के करीब पहुँच ही गए। तो देखो यहाँ से कितना दूर है अभी? 5 मिनट हो रहा है। तो गाइस, फ्रेंड्स 5 मिनट रह गए। मजा आ रहा है। आप लोग को वीडियो देख के कैसा लग रहा है? तो अभी पहुँचने वाले हैं। तो गाइस पहुँच गए हैं हम। तो आपको दिखा दो थोड़ी देर में। देखो गाइस, तो आपको आवाज़ आ रहा है? आवाज़ आ रहा है आपको? देख सकते हो आप। तो यहाँ पे एंजॉय करिए। देखो इधर व्यू देखो कितना मस्त है।
गाइस। बंदर हमको जाने नहीं दे रहा, हमारी गाड़ी पे बैठ गए। वो 15 मिनट हो गया है हमारी गाड़ी से उठने को तैयार ही नहीं है और विशाल कब से भगा रहे हैं उसको, हमको ही देखते जा रहे हो। सो फाइनली हम पहुंच गए जिस लोकेशन में हमें आना था। सो लोकेशन बहुत ही सही है, आपको एक वीडियो ऑन करने का टाइम हो गया है। सो इसकी गाड़ी अटक गई है इधर, गाड़ी अटक गई। तो फाइनली गाड़ी निकल गई है। सो हम निकलते हैं फिर घर की ओर। हे गाइस, ब्लॉग बनाने में बहुत मज़ा आया। भाई को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और शेयर करो। बहुत मेहनत कर रहा है भाई अपना। थैंक्स भाई। हे गाइस, ब्लॉग बनाने में बहुत मज़ा आया। सो इसकी गाड़ी अटक गई।